ये देखो, ये आदमी जापान का है और ये एक ट्रक ड्राइवर है जो कि अभी अपने ट्रक को चला भी रहा है, और जो पीछे महिला सो रही है वो इसकी वाइफ है और इसकी वाइफ भी ट्रक को चलाती है। लेकिन अभी बात कुछ ऐसा है कि महिला का ट्रक चलाने का ड्यूटी रात के टाइम का है, जिसकी वजह से पूरी तरह से थकी हुई है और अभी उसका पति उसे उठा रहा है, क्योंकि ज्यादा सोना भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। ये बात तो आप लोग को पता ही होगा। और ये दोनों अपने लाइफ को बहुत ही मजे से जीते हैं और इनका सफर हफ्तों भर का या उससे ज्यादा दिन का भी होता है। और अभी इनकी पत्नी सोकर उठी है, फिर भी उसे झपकी आ रही है।